नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर निहार हलदार और मैं एक होम्योपैथिक कंसल्टेंट फिजिशियन हूं। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं बीमारियों के बारे में और उनके लक्षणों के और दवाइयों के बारे में। तो आज की बीमारी के बारे में बात कर लेते हैं, ब्रोंकाइटिस। ब्रोंकाइटिस जैसा कि नाम से क्लियर है, ये ब्रोंकस की बीमारी है, मतलब ये लंग्स की बीमारी है। इसमें जो होता है सूजन हो जाती है, इन्फ्लामेशन हो जाता है। तो इन्फ्लामेशन और सूजन जो होता है ब्रोंकियल ट्यूब, जो ब्रोंकियल का ट्यूब होता है, ब्रोंकस का जो ट्यूब होता है उसमें इन्फ्लामेशन और सूजन हो जाती है और ब्रोंकाई में सूजन हो जाती है, जिससे हवा जो होती है फेफड़ों से जो पास होने का सिस्टम होता है हवा का, वो सही मात्रा में हवा फेफड़ों से पास नहीं हो पाती है। और इस वजह से पास ना हो पाने की वजह से सांस लेने में दिक्कत होती है। इसी को हम लोग ब्रोंकाइटिस बोलते हैं। तो ब्रोंकाइटिस मुख्यतः दो तरीके का होता है, एक्यूट ब्रोंकाइटिस और क्रोनिक ब्रोंकाइटिस। एक्यूट ब्रोंकाइटिस सडन इन्फेक्शन हो गया, सडन स्वेलिंग आ गई, ठंड लग गई, इस वजह से हो सकता है। क्रोनिक ब्रोंकाइटिस लंबे समय तक आप कुछ स्मोकिंग वगैरह कर रहे हैं, आपको जेनेटिक कोई कारण है, इस वजह से आपको क्रोनिक ब्रोंकाइटिस हो सकता है। तो इस तरह की क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, एक्यूट ब्रोंकाइटिस दो श्रेणियों में लोग बांट सकते हैं। सिम्टम्स की बात करें तो सिम्टम जो रहते हैं ब्रोंकाइटिस में, सबसे बड़ा सिम्टम है लंग्स का कोई भी डिजीज़ हो तो सिम्टम सबसे बड़ा आता है डिस्निया। डिस्निया मतलब डिफ़िकल्टी इन ब्रीदिंग, मतलब सांस लेने में दिक्कत होती है। इसके बाद कफ, मतलब खांसी रहती है, बीजिंग रह सकती है चेहरे में, सीने में आप स्टेथोस्कोप लगा के सुनेंगे तो, और कभी कभी सीने में दर्द भी रह सकता है। तो ये हो गया सिम्टम, लक्षण और ब्रोंकाइटिस। तो इसकी जांच के लिए, जानने के लिए क्या है क्या नहीं है, कई बार एक्सरे का सहारा लिया जाता है, कई बार सीटी स्कैन का सहारा लिया जाता है डायग्नोसिस के लिए। तो हम लोग जो मुख्यतः इस टॉपिक पे बात करते हैं इस चैनल पे के होम्योपैथिक दवाइयों के बारे में। तो होम्योपैथिक दवाइयों के बारे में अगर हम लोग ब्रोंकाइटिस की बात करें तो इसमें मुख्यतः कई दवाइयाँ हैं जो कुछ जिनके लक्षण ब्रोंकाइटिस जैसे होते हैं, तो वहाँ पे ये दवाइयाँ बहुत अच्छी काम करती हैं। इस श्रेणी की प्रथम दवा है ग्रेंडेलिया। ग्रेंडेलिया में क्या है कि डिस्निया रहेगा मरीज का और साथ ही में उसकी सांस कम पड़ जाएगी, सांस छोटी छोटी सांसें होंगी, सांस कम पड़ जाएगी। तो अगर ऐसी स्थिति रहती है, सांस फूल रही है, सांस कम पड़ जा रही है, तो ग्रेंडेलिया इसकी बहुत ही अच्छी दवा है। अगर कंडीशन बहुत ज़्यादा सीवियर है तो ग्रेंडेलिया का मदर टिंचर दीजिए। मदर टिंचर को 20 बूंद सुबह, 20 बूंद दोपहर, 20 बूंद शाम दीजिए। और अगर कंडीशन बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं है, लोगों डॉक्टर ने डायग्नोस कर दिया है कि डिस्निया ब्रोंकाइटिस है, तो ऐसी स्थिति में आप ग्रेंडेलिया 30 पोटेंसी में भी दे सकते हैं। 2 बूंद सुबह, 2 बूंद दोपहर, 2 बूंद शाम को, तो आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट देखने को मिल जाएंगे। रेस्पिरेटरी के सिस्टम में एक बहुत ही कॉमन यूज़ होने वाली मेडिसिन है जिसका नाम है आर्सेनिक एल्बम। तो आर्सेनिक एल्बम का इस्तेमाल हम लोग करते हैं जब ब्रोंकाइटिस के साथ बीजिंग देखने को मिलती है। आप डॉक्टर जब आपके लंग्स पे स्टेथोस्कोप लगाता है तो उसमें बीजिंग, खड़खड़ाहट की साउंड आती है, तो उसे बीजिंग बोलते हैं। तो इस बीजिंग साउंड अगर मिलता है और जो जितनी भी आपकी तकलीफ़ें हैं वो रात को मध्य रात्रि में 12 बजे के बाद, 12 बजे के से 2 बजे के बीच में पड़ जाती हैं, तो अगर ऐसी स्थिति आपके साथ बनती है तो आप आर्सेनिक एल्बम 30 पोटेंसी में 2 बूंद सुबह, 2 बूंद दोपहर, 2 बूंद शाम ले सकते हैं। एक स्थिति बनती है कि जब आपका ब्रोंकाइटिस में बलगम नहीं निकल रहा है, केवल खांसी आ रही है और सांस फूल रही है और सांस लेने में दिक्कत हो रही है, लेकिन बलगम नहीं निकल रहा है। अगर इस तरह की सिचुएशंस होती हैं तो आप वहाँ पे एमन कार्ब मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। एमन कार्ब ऐसी स्थिति में बहुत अच्छा रिजल्ट दे देगी आपको। एक दवा, अगली दवा की बात कर लेते हैं हम लोग। तो स्पॉन्जिया टोस्टा के नाम से मार्केट में अवेलेबल होती है। तो स्पॉन्जिया का इस्तेमाल हम लोग उन मरीजों में करते हैं या उन लोगों को लेना चाहिए जिनका ड्राई कफ के साथ में ब्रोंकाइटिस है, सूखी खांसी आ रही है और ब्रोंकाइटिस है। अगली दवा इसी सीरीज में आगे बढ़ते हुए बात करेंगे नेट्रम्यूर। नेट्रम्यूर बहुत ही फ्रिक्वेंट होम्योपैथिक में यूज होने वाली दवा है। इसका इस्तेमाल जब करते हैं जब बलगम जो निकल रहा है वो सफ़ेद रंग का निकल रहा है और साथ में ब्रोंकाइटिस है। और जो साल्टी बलगम है, बलगम का टेस्ट जो मुंह में आ रहा है वो कैसा है, नमकीन नमकीन सा टेस्ट आ रहा है और उसको खाने में सॉल्ट की डिज़ायर है, वो ज़्यादा नमकीन खाना पसंद, नमक खाना पसंद करता है। अगर इस तरह के लक्षण मिल रहे हैं तो नाइट्रम्यूर 30 पोटेंसी में 2 बूंद सुबह, 2 बूंद दोपहर, 2 बूंद शाम दीजिए।
अगली मेडिसिन की बात करें स्क्वेला। स्क्वेला का इस्तेमाल जब होगा जब बलगम जो है वो स्टिकी चिपचिपा बलगम निकल रहा है, वो थूकता है, उसको मुंह में रह जाता है, दोबारा से फिर से थूकता है और साथ में ब्रोंकाइटिस मिल रही है। तो इस तरह की स्थिति में सिक्वेला 30 पोटेंसी में 2 बूंद सुबह, 2 बूंद दोपहर, 2 बूंद शाम लीजिए, रिजल्ट काफ़ी अच्छे आपको देखने को मिलेंगे। इपिकाक मेडिसिन का इस्तेमाल जब करेंगे जब खांसी बहुत ज़्यादा है, खांसते खांसते उसे लगता है कि उल्टी हो जाएगी, वॉमिटिंग कर देगा, अगर इस तरह की सिचुएशन बनती है तो इपिकाक से अच्छी दवा कोई नहीं हो सकती है। आप इपिकाक 1 mg पोटेंसी में 2 बूंद सुबह, 2 बूंद दोपहर, 2 बूंद शाम लीजिए, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। अगली दवा की बात करें तो काली बाइक्रोम का इस्तेमाल जब करना है जब आपकी दिल की धड़कन काफ़ी तेज़ महसूस हो, आपको खुद पल्पिटेशन जिसे बोलते हैं, और जो बलगम है वो धागे की तरह लंबा खिंचता हुआ जाए, रोपी बलगम जिसे बोलते हैं, थूकेंगे तो एक धागे की तरह बन जाएगा बलगम जो है। बलगम बहुत ज़्यादा येलोइश हो, साथ में रैटलिंग घड़घड़ाहट की आवाज़ आ रही हो आपके सीने से, अगर इस तरह की स्थिति लगातार बनी हुई है तो आप काली बाइक्रोम 30 पोटेंसी में 2 बूंद सुबह, 2 बूंद दोपहर, 2 बूंद शाम लीजिए, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। इसी क्रम में आगे बढ़ाते हुए हम लोग बात करते हैं अगली दवा की हिपर्सल्फ हम लोग जब इस्तेमाल करेंगे जब आपका बलगम बहुत लूज है, साथ में आपको गर्म जगह पे जाने पे आपके जो सांस की दिक्कतें हैं उनमें आराम मिलता है, और ठंडी जगह पे जाते ही आपकी दिक्कतें बढ़ जाती हैं। अगर इस तरह की स्थिति बनती है तो आप हिपर्सल्फ 30 पोटेंसी में 2 बूंद सुबह, 2 बूंद दोपहर और 2 बूंद शाम को लीजिए, रिजल्ट बहुत चौंकाने वाले आपको मिलेंगे। अगली बात करते हैं हम लोग मेडिसिन की क्रम को बढ़ाते हुए नक्स वोमिका का इस्तेमाल हम लोग उस स्थिति में करेंगे जब जो पर्सन है वो कह रहा है कि मैं बहुत पहले से स्मोकिंग करता रहा हूँ और मुझे उसके बाद ये दिक्कत आई है ब्रोंकाइटिस की, फिर कफ आया है, तो इस स्थिति में आप नक्स वोमिका ले सकते हैं, आपको रिजल्ट अच्छे मिलेंगे। अगली दवा की बात करें तो कैप्सिकम का इस्तेमाल उस स्थिति में किया जाता है जब जो आप सांस लेते हैं उसमें बदबू आती है, ऑफेंसिव ब्रीथ आती है, और साथ में ब्रोंकाइटिस। तो ब्रोंकाइटिस डॉक्टर ने डायग्नोज कर दिया, लेकिन जो आप सांस लेते हैं उसमें बदबू आती है, तो ऐसी स्थिति में आप कैप्सिकम की 1 mg पोटेंसी में वीकली लीजिए, आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिल जाएंगे। फॉस्फोरस अगली दवा है, इसका इस्तेमाल ब्रोंकाइटिस में बहुत फ्रिक्वेंटली किया जाता है। फॉस्फोरस को आप ब्रोंकाइटिस के साथ में टाइटनेस ऑफ चेस्ट अगर मिल रहा है, सीने में जकड़न मिल रही है, सीना ऐसा जकड़ा हुआ लग रहा है, शरीर में पूरे शरीर में एक जलन का सेंसेशन है, एक जलने का भाव है, जलन मची रहती है, सारी दिक्कतें शाम के समय बढ़ जाती हैं, और ऐसे लोगों में हेयर फॉल बहुत ज़्यादा देखा जाता है। अगर ये सारी स्थिति मिल रही हैं तो आप फास्फोरस 1 mg पोटेंसी को हफ्ते में एक बार 5-5 मिनट के अंतर पे ले लीजिए। 1 mg पोटेंसी की 2 बूंद ले लिए, फिर 5 मिनट में 2 बूंद ले लिए, फिर 5 मिनट बाद फिर 2 बूंद ले लिए, फिर अगले हफ्ते लिए। इस तरह से आप लेंगे तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिल जाएंगे। अगर बलगम बहुत ही ज़्यादा बदबूदार है, कैप्सिकम में बलगम बदबूदार है, लेकिन अगर बहुत ही ज़्यादा बदबूदार है, उससे भी ज़्यादा मतलब बलगम की बदबू की वजह से वहाँ बैठना मुश्किल हो रहा है, इतनी बदबू अगर आ रही है तो निश्चित ही आपकी दवा बेसिलिनम है। आप बेसिलिनम को 1 mg पोटेंसी में हफ्ते में एक बार लीजिए, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। अगली दवा की बात करते हैं सिनेगा उन लोगों में बहुत अच्छा इफेक्ट करती है जो ओल्ड पीपल हैं, जो बूढ़े लोग हैं और उनमें ब्रोंकाइटिस की समस्या है, उनमें सांस फूलने की समस्या है, तो सिनेगा का मदर टिंचर लीजिए आप 20 बूंद आधे कप पानी में मिला के सुबह, 20 बूंद दोपहर और 20 बूंद शाम को, तो इससे आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे और आप अपनी ब्रोंकाइटिस की समस्या से निजात पा जाएंगे। अगली दवा इसी क्रम में बात कर लेते हैं मर्कसोल की। तो मर्कसोल दवा का इस्तेमाल हम लोग उस समय करते हैं जब ब्रोंकाइटिस के साथ सोरनेस मतलब दर्द है सीने में, लेकिन जो दर्द है वो सीने के बीचों बीच है। ब्रोंकाइटिस और बिटवीन चेस्ट जो है उसके सोरनेस, छूने पे दर्द है, वैसे भी दर्द है, सांस लेना दर्द है, और उसको चेस्ट में बहुत ज़्यादा ड्राइनेस है, और ड्राइनेस भी है और दर्द भी है, तो ऐसी स्थिति में मर्कसोल 200 पोटेंसी में 2 बूंद सुबह और 2 बूंद शाम लेंगे आप, तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिल जाएंगे। इसी क्रम में आगे बढ़ाते हुए एक दवा है काली कार्ब में सीने में दर्द, पूरे सीने में दर्द, बीच में नहीं, पूरे सीने में दर्द, और साथ में ब्रोंकाइटिस, तो ऐसी स्थिति में आप काली कार्ब भी बहुत अच्छा रोल अदा करेगी। एक दवा है
ब्रायनिया में अगर आपको ब्रोंकाइटिस है, साथ में आपका सांस फूल रही है, डिस्निया हो रहा है और आपको पानी पीने की तीव्र इच्छा है, आप बहुत ज़्यादा पानी एक बार में पीते हैं, आपके सीने में बहुत सूखापन महसूस कर रहे हैं, ड्राइनेस बहुत महसूस कर रहे हैं, साथ में थोड़ा भी हिलने डुलने पे आपकी तकलीफ़ें बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं, एक स्थिति में लगातार लेटे रहते हैं तो आपको आराम रहता है। अगर इस तरह की सिचुएशन देखने को मिल रही हैं तो आप ब्रायनिया 30 पोटेंसी में 2 बूंद सुबह, 2 बूंद दोपहर और 2 बूंद शाम कंटिन्यू लीजिए, आपको बहुत अच्छे आराम मिलेंगे, बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। तो ये ओवरऑल ब्रोंकाइटिस की मेडिसिन के बारे में बात की है। तो आप शायद आशा करते हैं आप समझ गए होंगे। फिर भी अगर कोई कन्फ्यूजन अगर रह गया हो तो आप व्हाट्सएप पे नीचे मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं और साथ में आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो, नॉलेज अच्छी लग रही हो तो चैनल को लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे आपको नोटिफिकेशन मिलते हैं। नोटिफिकेशन पे ऑल सेलेक्ट कर लीजिए। तो आज के लिए ब्रोंकाइटिस पे हम लोग यहीं बात ख़त्म करते हैं। तो फिर मिलेंगे अगले दिन एक नए वीडियो के साथ। नमस्कार।